दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि रूबिक्स क्यूब कैसे सॉल्व किया जाता है। तो पहले हम प्लस बनाएंगे, ये देखो। तो ठीक है, तो प्लस बनाने के लिए पहले हमें एज पीस ढूंढना पड़ेगा। तो हमारा एज पीस एक मिल गया, दो है और तीन, दूसरा भी मिल गया, तीसरा भी मिल गया, चौथा वाला मिल गया। देखो, प्लस कंप्लीट हो गया। अब हम एच पीस को कलर मैच करेंगे। ये देखो, सब मैच है, ऐसा मैच करेंगे आप, ठीक है। उसके बाद ये देखो, ये वाला भी मैच है, ये भी रेड रेड मैच है। ये मैच नहीं है, ग्रीन और ब्लू है, और ये ब्लू और ग्रीन है। तो हम इसे मैच करेंगे। पहले हम इसको नीचे डाउन करेंगे, फिर इसको ग्रीन ब्लू ब्लू मैच करेंगे, फिर इसको ऊपर, फिर दूसरा वाला नीचे चला गया, फिर ग्रीन ग्रीन मैच करेंगे, फिर इसको ऊपर ले जाएंगे। और हमारा ये देखो, सब कलर मैच हो गया, ऑरेंज ऑरेंज, ग्रीन ग्रीन, रेड रेड और ब्लू ब्लू, ऑरेंज ऑरेंज, ठीक है। ये देखो, छाप हो गया, एच पीस मैच हो गया, प्लस भी हो गया। अब हम कॉर्नर पीसेस यहाँ पर लाएंगे, ढूंढेंगे, ठीक है। ये ब्लू ऑरेंज वाइट, यहाँ पर भी है ब्लू और वाइट वाइट रेड, ये नहीं हुआ। तो यहाँ पर फिर से देखो, रेड ब्लू वाइट, यहाँ पर भी ब्लू वाइट रेड। तो ठीक है, रेड रेड मैच हो गया। तो इसको राइट तरफ लेंगे, फिर लेफ्ट वाला नीचे, फिर वापस, फिर ऊपर, फिर दूसरा वाला नीचे लाएंगे, ढूंढेंगे, ये वाला को नीचे लाएंगे, फिर इधर, फिर से ढूंढेंगे। यहाँ पर देखो, ब्लू ऑरेंज वाइट, नीचे भी है ब्लू ऑरेंज वाइट। तो ऑरेंज ऑरेंज मैच हो गया। तो फिर इसको लेफ्ट में लेंगे, लेफ्ट में लिया इसलिए राइट वाला नीचे, फिर ऊपर, फिर से ग्रीन रेड वाइट, नीचे भी रेड वाइट और ग्रीन है। तो ग्रीन ग्रीन मैच हो गया। फिर राइट की तरफ, फिर लेफ्ट वाला नीचे, फिर वापस, फिर ऊपर, फिर दूसरा वाला ढूंढेंगे, ये वाला। ये यहाँ पर होता नहीं होता, ठीक है। ऑरेंज ग्रीन वाइट, ग्रीन वाइट ऑरेंज, ऑरेंज ऑरेंज मैच हो गया। फिर राइट तरफ, फिर लेफ्ट वाला नीचे, फिर ऊपर। तो ये रहा, फर्स्ट लेयर हमारा पूरी तरह से सॉल्व हो गया, ठीक है।